दोस्तों अगर कोई आपसे पूछे कि ट्रांसफार्मर में हमिंग साउंड आता ही क्यों है तो आप क्या जवाब देंगे? देखिए, ट्रांसफार्मर में जब आप ट्रांसफार्मर को चार्ज करते हो तो ट्रांसफार्मर में एसी सप्लाई के वजह से मैग्नेटिक फील्ड जो प्रोड्यूस होती है वो भी अल्टरनेटिंग नेचर की होती है। अब क्योंकि आप 50 हर्ट्ज साइकिल पर वर्क कर रहे हो तो आपकी जो मैग्नेटिक फील्ड है वो बहुत रैपिडली चेंज हो रही होती है। इसके वजह से आपके ट्रांसफार्मर का जो कोर है ये बहुत ही माइन्यूट लेवल पे लेकिन बहुत ही रैपिडली एक्सपेंड और कॉन्ट्रैक्ट होता रहता है। तो ये जो एक वाइब्रेशन क्रिएट होता है एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन का, इसके वजह से ट्रांसफार्मर में हमिंग साउंड क्रिएट होता है।